गाइस हमारे पास गाड़ी आई है, हीरो की स्प्लेंडर BS6 गाड़ी है। तो इस गाड़ी के अंदर मैं पहले आपको इंजन की आवाज़ सुनाता हूँ। पहले इसकी आवाज़ सुनते हैं गाड़ी की। ये इंजन की आवाज़ है, आप पहले गाड़ी की आवाज़ सुनिए। तो गाड़ी कुल 35,000 किलोमीटर चली हुई है और इस गाड़ी के इंजन में से क्रैंक की आवाज़ आने लगी है। और ये गाड़ी होटल में चलती है डिलीवरी के लिए। तो 35,000 किलोमीटर के बाद इस गाड़ी के जो है इंजन बोल गया है, जिसमें कि इंजन ऑयल हम खुद चेंज करते हैं, गाड़ी नहीं ला के। 1500 किलोमीटर में चेंज हो जाता है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इस वीडियो से कुछ आपको सीखने को मिला है तो वीडियो को लाइक कर दें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। तो इस गाड़ी की जो है वीडियोस आने वाली है इंजन के ऊपर, तो आप फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो। कंप्लीट इस गाड़ी को कैसे खोलते हैं, इसके इंजन को, और कैसे इसको असेंबल करते हैं, एक एक पार्ट की डिटेल में जानकारी देंगे और पूरे इंजन के बारे में समझाएंगे, BS6 के बारे में। और इसके अंदर हम क्या क्या सामान नया डालेंगे, आपको क्या क्या सामान नया डालना है, क्या क्या रिपेयर करवाना है, वो भी आपको बता देंगे हम। तो इस वीडियो को हम कर रहे हैं यहीं पर एंड, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय बाय।